ठंड के मौसम में आलू के पराठे खाने का मज़ा ही कुछ और है। और ये वाला आलू का पराठा बना है सिर्फ 10 मिनट में, वो भी माइक्रोवेव की हेल्प से। तो अंदर अच्छी सी बेहतरीन जो ये आलू की स्टफिंग है, इसे हमने तैयार किया है माइक्रोवेव के अंदर। लेना है हमें यहाँ पर 2 आलू और इसको बारीक काट कर माइक्रोवेव के अंदर 4 से साढ़े 4 मिनट के लिए रख देना है, या जब तक वो गल जाए। आलूओं को बिल्कुल अच्छी तरह से मैश करने के बाद मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं थोड़े से मसाले, जिसमें सादा नमक, काला नमक, अजवाइन, चाट मसाला पाउडर, ज़ीरा पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, हरा धनिया, हरी मिर्च और प्याज। अब यहाँ पर मैं आटा लगा रही हूँ, जिसमें मैंने लिया है मल्टीग्रेन का आटा। साथ में मैंने थोड़ा सा सादा आटा ऐड किया है और हल्के से नमक के साथ इसका एक सॉफ्ट डो तैयार कर लिया है। अब हम यहाँ पर बना रहे हैं पराठा। मैंने अच्छे से स्टफिंग करी है आलू की, ताकि हमें आटा कम और स्टफिंग ज़्यादा मिले खाने में, तभी मज़ा आता है। क्योंकि है तो ये आलू का पराठा, तो आलू अगर कम होंगे तो ये पराठा अच्छा नहीं लगेगा। फिर इसके बाद एक नॉन स्टिक तवे पे हमने देसी घी लगाकर इसको अच्छी तरह से सेक लिया है और तैयार है यहाँ बेहतरीन आलू का